हेलो मनोज जी, आपके चाहने वाले आपको कॉल कर रहे हैं और आपसे बात करना चाहते हैं, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। मनोज जी, आप कहाँ पे बिजी हैं? कॉल पे ध्यान दीजिए और बात कीजिए। किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है मनोज जी। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा मनोज जी। सो प्लीज़ pick up the call, Manoj ji. Please pick up the call.